अच्छा एक बात बताओ, क्या? लड़कियों का दिमाग कहाँ होता है? यहाँ होता है दिमाग में, और कहाँ होता है? नहीं, वहां नहीं होता है, कहाँ होता है? घुटनों में होता है। अच्छा, और हम कैसे? साबित कर देंगे तो। कीजिए तो साबित। अच्छा एक बात बताओ, अगर सब कुछ फ्री कर दिया जाए तो तुम सबसे पहले क्या खरीदोगी? हम हम तो सबसे पहले ढेर सारा मेकअप खरीदेंगे। और उसके बाद एक बढ़िया सा घर खरीदेंगे। लो, साबित कर दी ना कि घुटना में है दिमाग। कैसे? जब सब कुछ फ्री ही होगा तो फिर खरीदोगी काहे ला?